नमस्कार दोस्तों, आरसीएन जॉब न्यूज में आपका हार्दिक स्वागत है। आप देख रहे हैं दैनिक रोजगार समाचार। आज हम जानेंगे आज की ताज़ा खबरों के बारे में। उससे पहले अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दें। वीडियो पसंद आए तो लाइक कर दें। अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें। साथ ही साथ बेल आइकन को दबा दें। बेल आइकन को जब भी दबाएं तो ऑल पर सेलेक्ट करना ना भूलें, जिससे हम कोई भी वीडियो अपलोड करें आपसे संबंधित उसका नोटिफिकेशन आपके पास सबसे पहले पहुंच जाए और वीडियो को आप सबसे पहले देख पाएँ। तो आइए आज की ताज़ा खबर के बारे में जान लेते हैं। आज की पहली ताज़ा खबर है होमगार्ड भर्ती को लेकर। उत्तर प्रदेश में जल्द होमगार्ड भर्ती होने वाली है, लेकिन होमगार्ड अगर आपको बनना है तो आपके पास कम से कम इंटर की योग्यता होनी चाहिए। अगर आपके पास इंटर की योग्यता नहीं है तो आप होमगार्ड पद के लिए अप्लाई नहीं कर सकते हैं। प्रदेश में होमगार्ड बनने के लिए अब कम से कम इंटर पास होना जरूरी हो गया है। होमगार्ड महकमा इस पर विचार कर रहा है। जल्द ही होमगार्ड भर्ती नियमावली में बदलाव किया जाएगा, यह कहना है होमगार्ड विभाग के मंत्री चेतन चौहान का। वह बुधवार को मीडिया को संबोधित कर रहे थे। उन्होंने कहा है कि होमगार्ड का मानदेय अब सिपाही के न्यूनतम वेतन के बराबर हो गया है। ऐसे में आने वाले दिनों में जब होमगार्ड के रिक्त पदों के लिए भर्तियां होंगी तो उसमें उच्च शिक्षा प्राप्त लोग आवेदन करेंगे। चेतन चौहान ने कहा है कि फिलहाल यूपी में होमगार्ड के स्वीकृत पद 1,18,348 हैं। इसमें से 99,000 ड्यूटी कर रहे हैं। शेष 19,000 पर जल्द ही भर्तियां होंगी। अभी वित्त विभाग से स्वीकृति मांगी गई है। स्वीकृति जैसे ही मिलेगी भर्ती प्रक्रिया चालू कर दी जाएगी। आज की दूसरी ताज़ा खबर उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा चयन आयोग की टेक्निकल असिस्टेंट भर्ती परीक्षा 2018 के परिणाम को लेकर है। उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा चयन आयोग द्वारा अभी तक टेक्निकल असिस्टेंट भर्ती परीक्षा 2018 का परिणाम जारी नहीं किया गया है। अभ्यर्थियों को और इंतजार करना पड़ेगा, क्योंकि उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा चयन आयोग टेक्निकल असिस्टेंट भर्ती परीक्षा 2018 में जितने भी चयनित अभ्यर्थी हैं उनकी ओमार की मूल कॉपी से टेजरी की कार्बन कॉपी का मिलान करवा रहा है। यह प्रक्रिया अक्टूबर तक चलेगी। अक्टूबर के तृतीय सप्ताह तक आपका परिणाम जारी हो सकता है। यह उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा चयन आयोग के कार्य पर निर्भर करेगा। आज की तीसरी ताज़ा खबर है कि केंद्रीय विश्वविद्यालय में शिक्षकों के लगभग 7,000 के करीब पद खाली हैं, जिस पर भर्ती प्रक्रिया चल रही है। 2 महीने पूरी होने की संभावना जताई जा रही है। यदि कोई बड़ा अड़ंगा नहीं लगा तो केंद्रीय विश्वविद्यालय में अगले 1.5 से 2 महीने में शिक्षकों के ज़्यादातर खाली पड़े पद भर जाएंगे। फिलहाल 38 केंद्रीय विश्वविद्यालय ने शिक्षकों की भर्ती प्रक्रिया शुरू कर दी है। इसके तहत लगभग 6200 शिक्षकों की भर्ती होनी है। इनमें से ज़्यादातर विश्वविद्यालय में चयन प्रक्रिया अंतिम चरण में है। मौजूदा समय में केंद्रीय विश्वविद्यालयों में शिक्षकों के करीब 7,000 पद खाली पड़े हैं। इनमें से प्रोफेसर, एसोसिएट प्रोफेसर और सहायक प्रोफेसर जैसे पद शामिल हैं। आज की चौथी ताज़ा खबर आरआरबी एनटीपीसी भर्ती परीक्षा 2019 को लेकर है। आरआरबी एनटीपीसी भर्ती परीक्षा 2019 की तिथि और आगे बढ़ सकती है। ऐसी संभावना इसलिए जताई जा रही है क्योंकि अक्टूबर माह में आरआरसी ग्रुप डी भर्ती परीक्षा 2019 होने जा रही है, जिसकी एक संभावित तिथि 15 अक्टूबर 2019 निर्धारित की गई है। अगर 15 अक्टूबर 2019 से आरआरसी ग्रुप डी भर्ती परीक्षा 2019 शुरू होती है तो आरआरबी एनटीपीसी भर्ती परीक्षा 2019 की तिथि और आगे बढ़ जाएगी। यह परीक्षा तब जाके नवंबर माह में होगी। आज की पांचवी ताज़ा खबर उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा चयन आयोग की जूनियर असिस्टेंट भर्ती परीक्षा 2017 के टाइपिंग टेस्ट को लेकर है। उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा चयन आयोग ने हाल ही में जूनियर असिस्टेंट भर्ती परीक्षा 2017 का परिणाम जारी किया है। अभ्यर्थियों को अब टाइपिंग का इंतजार है। तो जो सूचना प्राप्त हुई है टाइपिंग के संबंध में कि आपकी टाइपिंग अक्टूबर के तृतीय या चतुर्थ सप्ताह में कराई जाएगी। अक्टूबर के तृतीय या चतुर्थ सप्ताह में कराई जाएगी। अगर इसी प्रकार की जानकारी चाहिए तो आप इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। जय हिंद, जय भारत दोस्तों, नमस्कार।